एक बार किसी शायर से किसी शख्स ने पूछा जनाब सच्चे प्यार की पहचान क्या? तो हंसकर उस शायर ने कहा कि वैसे तो बहुत है, पर अगर एक शब्द में जवाब दिया जाए ना तो हाँ, रोना। तो उस पर मैंने ये शेर लिखा था कि रोए अगर शख्स कोई तो वो कमजोर कहलाता है। कौन जाने इस दुनिया में कोई किसी के लिए क्यों रोता है। कि रोए अगर शख्स कोई तो वो कमजोर कहलाता है। कौन जाने इस दुनिया में कोई किसी के लिए क्यों रोता है। अगर इतना ही आसान होता रोना तो कभी किसी शख्स का दिल ना टूटा करता। कि बुरे लगने और रोने में फर्क होता है जनाब, ये अश्कों